हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू आवर चैनल। आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रही हूँ चिकन लॉलीपॉप की रेसिपी। इसको बनाना काफ़ी इजी है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं आपको स्क्रीन पे मेंशन कर देती हूँ जो भी इंग्रेडिएंट्स हमको चाहिए होंगे रेसिपी के लिए, एंड लेट्स स्टार्ट मेकिंग इट। सबसे पहले हम करेंगे अपने चिकन को मैरिनेट। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम्स के अराउंड चिकन लिया है और इसको हम मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है गरम मसाला पाउडर, चिकन मसाला एंड रेड चिली पाउडर। उसके ऊपर से मैंने ग्रेट कर दिया है थोड़ा सा जिंजर एंड गार्लिक। आप अगर जिंजर और गार्लिक ग्रेट करके नहीं ले रहे हैं तो फिर आप पेस्ट ले सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे मैं डालूँ थोड़ा सा सॉल्ट एंड विनेगर एंड मिक्स इट। फिर इसके अंदर डाल देंगे एक एग एंड इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे विथ ऑल्सो वी आर गोना ऐड सम ब्लैक पेपर पाउडर। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, तो इसको ज़रूर डालें। फिर हम डालेंगे 2 टेबल स्पून ऑफ कॉर्नफ्लावर एंड मैदा इक्वल अमाउंट में, और इन दोनों को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। एंड इसको मिक्स करके हमको फ्राई कर लेना है आफ्टर मैरिनेटिंग इट फॉर अराउंड 30 मिनट्स टू 1 आवर। आप एटलीस्ट 30 मिनट्स के लिए रखें एंड मैक्सिमम 1 आवर के लिए। एंड फिर इसको क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे। फिर जब आप इसे फ्राई कर लें फिर हम बनाएंगे इसकी ग्रेवी, जिसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा ऑयल पैन में, और उसके अंदर डाला है थोड़ा सा छोटा छोटा काटा हुआ गार्लिक, जिंजर एंड अनियंस। इन तीनों को मिक्स करके फ्राई कर देंगे। आप यहाँ पे भी जिंजर गार्लिक पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे हम डालेंगे सॉसेस। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है शेज़वान सॉस। इसमें ज़रूर डालें बिकॉज इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ये ज़रूर डालें आप। फिर हम डालेंगे सोया सॉस, दिस इज़ डार्क सोया सॉस, और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। एंड जब ये सब मिक्स हो जाएगा इन सबको अच्छे से कुक कर लेंगे। एंड ऊपर से हम डालेंगे अराउंड 1 टेबल स्पून ऑफ विनेगर। शेज़वान सॉस मैंने लिया था अराउंड 4 टेबल स्पून एंड सोया सॉस मैंने लिया था अराउंड 1 टेबल स्पून। इन सबको हम मिक्स कर देंगे। अब फिर ये सब डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटो केचप एंड इसको भी मिक्स कर देंगे। एंड वी आर ऑलमोस्ट डन। इन सबको अच्छे से मिक्स करके हल्की थोड़ी सी देर के लिए कुक होने के लिए छोड़ देंगे एंड हमारी ग्रेवी तैयार हो जाएगी। इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा सॉल्ट डाल सकते हैं, बहुत थोड़ा सा, वरना ज़्यादा हो जाएगा बिकॉज सॉसेज ऑल्सो हैव सॉल्ट इन दैम। या देन आफ्टर मिक्सिंग इट आप देख सकते हैं ग्रेवी एकदम अच्छे से थिक सी रेडी हो गई है। जस्ट इट्स द लास्ट पार्ट ऑफ एडिंग द चिकन इनटू इट। यहाँ पे हम अपना फ्राइड चिकन डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि अच्छे से जो हमारी ग्रेवी है वो उस पर कोट हो जाए। एंड या वी आर डन। बस इसको अच्छे से कोट कर देंगे एंड सर्व इट। इसको मैंने सर्व किया है लेमन, थोड़ा सा मिंट एंड थोड़ा सा ग्रीन चिली के साथ। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें एंड टू टेल मी इन द कमेंट सेक्शन कि आपको ये कैसा लगा। एंड या टेल मी योर फीडबैक इन द कमेंट्स बॉक्स एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।